से किसी नीचे की बूटी फेंक दी और वहाँ पर वो बैठते पुजारी गालियाँ दे रहा किसी की दादी की बार बार। मैं कहा मानता हूँ तेरी उम्र बढ़ी है, माँ बहन की थी, दादी पे अटक गया। फिर इसको फोन करता हूँ वहाँ से जब टावर नहीं आ रहे एक्टिंग के लिए, वहाँ पुलिस वाले आ जाओ ये लड़े इनकी मारो। कैप्चर तो करना कसम से, तुम तो ऐसे होगा बिल्कुल सर कर रहे हैं, सर कर रहे मर के पी लेंगे ना चूतिए। वहाँ पे रास्ता मेरा गिलास निकाल दो ना यार भाई। ऊपर तो ऊपर जाने का रास्ता है, नीचे नहीं रास्ता कैसा है। और भैंस पानी डाल दोगे इसमें, थोड़ा सब डाल दिया। ले थोड़ा सा और ले ले। अबे इसमें कुछ नहीं बचा। अच्छा वो पानी गंदा है, कुछ जा नहीं सकता। हां अगले राउंड में कपल पॉइंट है वैसे करे कपल। क्या कर रहा है अभिषेक? बहुत मार रहे